कि एजेक्स ऑपरेटर बन के घर से कुछ कमाने आया था। जी एजेक्स ऑपरेटर बनकर घर से कुछ कमाने आया था, इसे ध्यान से चलाना, ऐसे मेरे उस्ताद ने बताया था। पैसा कमाकर मैं अपनी माँ को दूंगा और इन लड़कियों के पीछे पैसा कभी बर्बाद मत करना, ऐसा मुझे मेरी माँ ने सिखाया था। अरे वाह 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 वाह।